नमस्कार दोस्तों, शेन इलेक्ट्रॉनिक में आपका स्वागत है। दोस्तों आज अपने पास में एक झालर रिपेयर होने के लिए आए हैं। और दोस्तों आप सभी को पता है कि अभी दीपावली का सीजन चल रहा है और ये झालर घर में लगाना कौन पसंद नहीं करता। तो दोस्तों ये झालर अपने पास में रिपेयर होने के लिए आए हैं और आज हम इसको कंप्लीट रिपेयर करके ही भेजेंगे। और वीडियो के लास्ट तक बने रहना ताकि दोस्तों आपको मैं जो भी रिपेयर कर रहा हूँ वो आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों सबसे पहले मैं इस झालर को लगाकर भी दिखा देता हूँ आपको। तो चलिए दोस्तों हम इसको डायरेक्ट एक बार लाइट में लगाकर देखते हैं और फिर देखते हैं कि इसमें से कौन सा बल्ब ग्लो नहीं हो रहा है और कौन सी लाइट नहीं चल रही है। चलिए दोस्तों हम इसको लाइट में लगा दिए हैं तो आप देख सकते हैं कि अपनी लाइट ग्लो हो रही है। और अगर हम इसके रिमोट पर प्रेस करते हैं तो आप देख सकते हैं कि अपनी लाइट ग्लो हो रही है। लेकिन दोस्तों इनमें से कुछ लाइन ऐसी है जो ग्लो नहीं हो रही है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये लाइट ग्लो नहीं हो रही है और देख सकते हैं कि ये इनमें से कुछ लाइटें ग्लो नहीं हो रही है, यानी कि दोस्तों इनमें से केवल अपनी एक ही लाइट काम कर रही है। दोस्तों मैंने इसको ऑलरेडी समेट के रख लिया है ताकि दोस्तों आपको दिखाने में आसानी हो जाए। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप यहाँ से चलिए, देखिए ये एक वायर यहाँ से टूटा हुआ है। देखिए ये वायर यहाँ से टूटा हुआ है तो हम सबसे पहले इसी वायर को यहाँ से सोल्डरिंग कर लेते हैं। चलिए दोस्तों हम इसको तो साइड में रख देते हैं और आप देख सकते हैं कि हमने इसके एडोप्टर रिमोट को हमने खोल लिया है। चलिए अब देखते हैं कि इनमें से जो वायर टूटा हुआ था वो कहाँ से टूटा हुआ है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि अपना एक वायर यहाँ से रिमूव हो रखा है। देखिए ये वायर अपना यहाँ पे सोल्डरिंग होना है। चलिए हम इसको सबसे पहले यहाँ पे सोल्डरिंग कर लेते हैं और उसके बाद में देखते हैं कि अपना ये वायर कहां से टूटा हुआ है। अब चलिए दोस्तों हम सबसे पहले इसको लगाकर देखते हैं कि हो सकता है इसके अंदर यही प्रॉब्लम हो जिसकी वजह से अपनी पूरी लाइट ग्लो नहीं हो रही हो। तो दोस्तों हमने इसको लाइट में भी लगा दिया है और आप देख सकते हैं कि इनमें से अभी भी कुछ लाइट ऐसी है जो ग्लो नहीं हो रही है। चलिए हम इसके रिमोट को प्रेस करते हैं। तो दोस्तों अभी भी इसके अंदर कुछ लाइट ऐसी है जो ग्लो नहीं हो रही है। देखिए जैसे अभी इस लाइट को देख लीजिए, उसके बाद में इस अंदर वाली लाइट को देखिए, ये भी ग्लो नहीं हो रही है। चलिए हम इसको बाहर निकाल लेते हैं और बाहर निकालने के बाद में चलिए मैं इसकी कैप को वापस लगा लेता हूँ एक बार, क्योंकि अपना इसका काम तो हो चुका है। चलिए हम अपने इस प्लग को अपनी साइड में रख लेते हैं और इस तरह से इस लाइट को फैलाते हैं। जहां पे भी अपना एक वायर के अंदर टुकड़ा नहीं मिलेगा वहां से अपन सोल्डरिंग कर देंगे। चलिए दोस्तों मैं इसको इस तरह से बारी बारी से निकाल लेता हूं। दोस्तों इसके अंदर 100% अपना एक वायर ऐसा है जो बीच में से ब्रेक हो रखा है, जिसकी वजह से अपनी पूरी लाइट ग्लो नहीं हो रही है। चलिए मैं बारी बारी से जल्दी से इसको पूरी को फैला देता हूं एक बार। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहां से 2 वायर ब्रेक हो रखे हैं जिसकी वजह से अपनी लाइट ग्लो नहीं हो रही है। चलिए हम इन 2 वायर को आपस में जोड़ लेते हैं सबसे पहले और उसके बाद में देखते हैं कि अपनी लाइट चलती है या फिर नहीं चलती है। दोस्तों अगर फिर भी नहीं चलती है तो इसके आगे 100% फॉल्ट है। चलिए हम इसको सबसे पहले जोड़ लेते हैं वायर को। दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमने जहां से अपने 2 वायर ब्रेक हो रखे थे वहां से हमने सोल्डरिंग कर लिया है और सोल्डरिंग करने के बाद में इस पे टेप भी लगा दी है। चलिए अब हम इसको डायरेक्ट लाइट के अंदर लगाकर देखते हैं और फिर देखते हैं कि अपनी लाइट ग्लो होती है या फिर नहीं होती है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि अपनी लाइट पूरी ग्लो हो गई है। चलिए अब हम इसकी लाइट चेंजिंग करते हैं इसके रिमोट से। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि अपनी पूरी लाइट ग्लो हो रही है। देखिए दोस्तों अपनी सारी लाइट ग्लो होना स्टार्ट हो गई है। तो दोस्तों आप भी इसी तरह से अपनी झालर को ठीक कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना और अपने दोस्तों तक शेयर कर देना। धन्यवाद।